કંડલા પોર્ટની અંદર રૂકમણી એન્જિનિયરિંગમાં ક્રેન નીચે દબાઈને મજૂરનું મૃત્યુ કંપની તરફથી યોગ્ય જવાબ ના મળતા પરિવાર દ્વારા લાશ સ્વીકારવાનો ઇન્કાર નમસ્કાર દર્શકો દર્શક મિત્રો તમારું વીર ન્યૂઝ લાઈવમાં સ્વાગત છે અત્યારે આપણે છીએ રામબાગ હોસ્પિટલની અંદર ત્યાં કાલે રાતના બાર વાગે કંડલા પોર્ટની અંદર એક બનાવ બનેલો છે કે ભીખારામ પરમાર નામના એક વ્યક્તિનો ક્રેન નીચે દબાઈ કરીને મોત થયેલ છે તો એમની સવારના દસ વાગેની આસપાસ રામબાગ હોસ્પિટલની અંદર ડેડ બોડી લઈ આવવામાં આવેલ છે પોસ્ટમોર્ટમ કરીને હજી ડેડ બોડી ત્યાં રામબાગ હોસ્પિટલની અંદર છે એમની સમાજના લોકો જે સાથે કામ કરતા હોય સહકર્મીઓ એ બધા અત્યારે સાથે જ છે ને એમનું કહેવું છે કે જ્યાં સુધી કંપની તરફથી અમને લેખિત બાંધરી આપવામાં આવશે નહીં ત્યાં સુધી અમે ડેડ બોડી સ્વીકારશો નહીં એનું કારણ એક જ છે કે આ પોર્ટની અંદર પાંચથી છ બનાવ આગળ બની ગયેલ છે ને તમામને પચીસ હજાર કે પચાસ હજાર કે લાખ રૂપિયા આપી કરીને એમની બોડી શિફ્ટ કરી દેવામાં આવે છે સૌ પ્રથમ તો ભાઈ તમારો પરિચય આપશો મારું નામ સંજય સરિયાલા છે ઓર સમાજ કે વાત નહી સમાજ પ્રદેશ કે સભી સ્ટેટ કે बहुत से लोग कंडला पोर्ट में काम करने आते हैं और एज ए लेबर के रूप में इसमें वो बात नहीं है कि हम हमारे समाज के लिए लेकिन सभी समाज की ये आवाज़ हम में हम लोग उठा रहे हैं आज कि कोई भी व्यक्ति की घटना में मौत हो जाती है एक्सीडेंट में मौत हो जाती है यह हमारे समाज के अंदर आज छठी मौत है दो तीन सालों के अंदर इसमें पच्चीस पचास हज़ार रुपये का जो भी कंपनी होती है एम्बुलेंस का पेमेंट करके उनको रवाना कर दिया जाता है तो उसका जिम्मेदार कौन आज कंडला पोर्ट के अंदर इतने सारा सबसे बड़ा देश का व्यापारिक पोर्ट है इसके अंदर कंपनी को टेंडर दे दिया जाता है चाहे भी कोई मशीन हो लोडेड ड्राइवर हो डंपर ड्राइवर हो और उसके आकस्मिक मौत होती है तो अगर कंपनी कंडला पोर्ट अगर पास जारी करती है तो उसके साथ उसका डब्ल्यू पॉलिसी जारी होना चाहिए अगर किसी की डेथ होती है तो उसको क्लेम क्या उसका मुआवजा कौन देगा कंपनी कॉन्ट्रेक्टर पर डालती है कॉन्ट्रेक्टर पोर्ट पर डालती है तो इसके अंदर वो उसकी वो जिसके घर के अंदर ये हादसा होता है उसके लोग परिवार के लोग बेचारे परेशान हो जाते हैं और उनके दर दर की ठोकरें खा रहे हैं मतलब आप सुबह को दस बजे यहाँ पे आए हुए हो अभी शाम के साढ़े पांच बज रहे हैं अभी तक आपको प्रशासन की ओर से क्या जवाब मिला है ना तो कोई कंपनी की तरफ से कोई रिव्यू आया है और ना प्रशासन की तरफ से जो भी इनकी कार्रवाई थी इन्होंने कर ली लेकिन कंपनी का एक भी आदमी रामबाग हॉस्पिटल में उपस्थित नहीं हुआ है और नही हमको कोई संतोषजनक जवाब मिला है कंपनी का नाम क्या है कंपनी का एक तो हैं, जो क्रेन की कंपनी है और जो पास जारी किया है कि का, वो है एसीटी का एसीटी सी इंफ्रापोर्ट या ए शिपिंग वाला का मतलब आप सुबह को आए हो तो आपके जिस बाइक की डेथ हुई है उनका पोस्टमार्टम भी हो चुका है और अभी तक डेड बॉडी यहाँ पे ही है तो आप लोग डेड बॉडी क्यों नहीं लेके जा रहे हो फाइनली हमने ये तय किया उठा देंगे तो हर बार हमारे साथ ऐसा ही होगा और कोई हमारे एक समाज की बात नहीं है हम बाहर के प्रवासी लोग कोई भी हो सभी के लिए सभी के साथ यही घटना होती है चाहे राजस्थान का हो चाहे उनका कोई सुनने वाला नहीं है तो आज हमने ये आह्वान किया है हम लोग अभी डेड बॉडी नहीं उठाएंगे जब तक हमको कंपनी से कोई संतोषजनक जवाब नहीं मिले मतलब जो परिवार है जिसके साथ ये हादसा हुआ है और प्रशासन तो इसके लिए आप क्या कहना चाहेंगे प्रशासन को तो ये कहना चाहेंगे भाई के तीस साल से अगर कोई सत्ता में अगर सरकार है और अगर ग्राउंड लेवल पे मजदूर मजदूर वर्ग का अगर अगर सुनवाई नहीं हो पाती है तो यह बहुत ही दुखदायक बात है मतलब डेड बॉडी जब तक आपको कोई लिखित में नहीं मिलेगा तब तक आप लोग यहाँ से डेड बॉडी नहीं उठागे हम लोग यही रहेंगे जब तक हमको कंपनी के थ्रू